भी हैं जो सालों से सिर्फ पढ़ाई, एग्जाम्स और जॉब के चक्रव्यूह में फंसे हुए हैं। आज भी सिर्फ एक फिक्स्ड मंथली बजट पर जिंदगी गुजार रहे हैं। हमारे देश का एजुकेशन सिस्टम एक बड़े झूठ से कम नहीं है। यहाँ डिग्री लेना जरूरी है, लेकिन स्किल्स की कोई अहमियत ही नहीं, क्योंकि सिलेबस ऐसा है जो ना जिंदगी जीना सिखाता है, ना पैसा कमाना। आज पैसों की कीमत इतनी बढ़ गई है कि लोग नाम नहीं, बैंक बैलेंस पूछते हैं। किसी का एक वायरल क्लिप उसे करोड़ों कमा के दे देता है, और एक ऑफिसर जिंदगी भर की ईमानदार नौकरी के बाद भी उतना नहीं कमा पाता